हेलो दोस्तों, जय माता दी। आपके अपने YouTube चैनल निरोगी काया पर आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम जानते हैं यदि आपके बच्चे को भी खांसी है तो आप क्या घरेलू उपचार अपनाकर उसे राहत दिला सकते हैं। जानते हैं एसेंशियल ऑयल के साथ स्टीम बाथ। रात में आप अपने बच्चे को भाप दिलाकर भी खांसी से राहत दिला सकते हैं। इसके लिए आपको करना है कि बाथरूम में स्टीम बनाएं और बच्चे को बाथ टब में ले जाएं। अब कुछ देर बच्चे को टब में ही खेलने दें और आप भी वही साथ रहें। अब कुछ देर बच्चे को टब में ही खेलने दें ताकि वो ठीक से स्टीम ले सके और बेहतर परिणाम के लिए बाथरूम में मेथोल व यूकेलिप्टस ऑयल की कुछ बूंदें भी डाल दे, जिससे बच्चे की छाती खुलेगी और खांसी से राहत भी मिल जाएगी। विक्स वेपोरब हल्के यूकेलिप्टस और मेथोल से बना बेबी विक्स वेपोरब ले और इसे बच्चे की पीठ, छाती और गले पर लगाएं। इससे बच्चे को खांसी से भी राहत मिल जाएगी। तरल डाइट। जब बच्चे को खांसी से थोड़ी राहत मिल जाए तो उसे डिहाइड्रेट होने पर भी बच्चे की खांसी बढ़ सकती है। इसके लिए आप बच्चे को सूप, स्मूदी व फलों का ताज़ा जूस जैसी चीज़ें भी आप दे सकते हैं। औषधीय उपचार जानते हैं क्या है? अगर आपका बच्चा 12 महीने से ज़्यादा है तो आप यह उपचार अपना सकते हैं। तुलसी के कुछ पत्ते पीसकर इसमें शहद मिलाएं और अपने बच्चे को चटाएं। इससे बच्चे को खांसी से राहत मिलेगी। गुनगुने पानी में अदरक का रस और नींबू का रस मिला सकते हैं और साथ ही में आप रुई ले लें, उसे हल्का सा तवे पर सेक लें। जब वह बिल्कुल हल्का ठंडा गरम रहे तब उसे बच्चे की छाती पर धीरे धीरे करके लगाएं, लेकिन लगाने से पहले चेक कर ले क्योंकि वह ज़्यादा गरम तो नहीं है। इससे बच्चे को छाती सेकने से छाती खुलेगी और उसको खांसी में भी धीरे धीरे आराम मिलेगा। यह उपाय अपनाकर आप अपने बच्चे को खांसी से राहत दिला सकते हैं। जय माता दी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और सभी दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। यदि आपको अपना YouTube चैनल निरोगी काया पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। यदि आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। जो लोग मुझसे अभी नए जुड़े हैं उनका आपके अपने YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आप इसी तरह मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। सुखी रहें, निरोगी रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।